बंदर की मेहनत और प्यारी आदतों से बहुत खुश हुए। सबने उसकी खूब तारीफ की। शाम होने लगी थी। सूरज धीरे धीरे ढल रहा था और आसमान नारंगी रंग से भर रहा था। बंदर ने दूध बेच लिया था। अब वह अपनी साइकिल पर बैठकर वापस जंगल की ओर जाने लगा। गांव वाले उसे हाथ हिलाकर विदा कर रहे थे। बंदर के चेहरे पर संतोष और खुशी